हेलो एवरीवन, आपका हमारे रोजगार चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज अब हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी यूपी ट्रिपल एससी द्वारा जारी एक नोटिस के बारे में। आयोग ने एक नोटिस जारी किया है। इसी नोटिस के सहारे हम समझेंगे कि आयोग ने नोटिस में क्या जारी किया है। तो चलिए शुरू करते हैं। अच्छा, शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। और आपको इस चैनल पर इसी प्रकार की लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स, ऑथेंटिक जॉब्स की अपडेट मिलती रहेंगी, तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं कि ये नोटिस उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा जारी है। इसमें आयोग ने लिखा है कि आयोग के विज्ञापन संख्या 5 परिच्छद 18 राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद संयुक्त सर्वर्ग प्रतियोगितात्मक परिच्छद 18 के अंतर्गत विज्ञापित निदेशक राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद एवं समितियां उत्तर प्रदेश के नियंत्रणाधीन, यानी कि राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद एवं समितियां के अंतर्गत जो विज्ञापन यानी कि वैकेंसीज निकाली गई थी, वो अशुलिपिक, कनिष्ठ सहायक, अशुलिपिक यानी कि स्टेनोग्राफर, कनिष्ठ सहायक सामान्य चयन एवं कनिष्ठ सहायक विशेष चयन के रिक्त पद क्रमशः 10 पद हैं स्टेनोग्राफर के, 18 पद हैं कनिष्ठ सहायक सामान्य चयन के, 17 पद हैं कनिष्ठ सहायक विशेष चयन के, यानी कि कुल पद हो गए आपके 45। तो इसमें लिखा है कि जो लिखित परीक्षा थी उसका रिजल्ट जारी हो चुका था। अब बात हो रही है टाइपिंग टेस्ट यानी अशुलिपिक यानी कि स्टेनोग्राफर व टंकण परीक्षा यानी कि टाइपिंग टेस्ट की। यह टंकण परीक्षा के लिए आर्य अभ्यर्थियों के परीक्षा परिणाम से संबंधित आयोग की सूचना संख्या 33/6 कंप्यूटर अनुभाग 12/2019-20 परीक्षा 2018 दिनांक 10/11/2020 का संदर्भ ग्रहण करें। यानी कि लिखित परीक्षा 10/11/2020 को जारी हो चुकी है, रिजल्ट जारी हो चुका है लिखित परीक्षा का। अब बात होती है टंकण यानी कि टाइपिंग टेस्ट की। जो अभ्यर्थी टाइपिंग टेस्ट के लिए आर्य पाए गए यानी क्वालिफाई पाए गए हैं, अब उनका टाइपिंग टेस्ट होना है। वो कब होना है? अब आयोग ने नोटिस में वही बताया है, वही डेट दी है। कुल मिला के 261 अभ्यर्थी सफल घोषित हुए हैं। 261 अभ्यर्थियों का टाइपिंग टेस्ट होना है, जो 12 जनवरी 2021 को होना है। आप देख सकते हैं लिखा हुआ है उक्त के क्रम में अशुलिपिक यानी स्टेनोग्राफर, कनिष्ठ सहायक सामान्य चयन एवं कनिष्ठ सहायक विशेष चयन की संपन्न लिखित परीक्षा के आधार पर अगले चरण की अशुलिपिक व टंकण परीक्षा यानी कि टाइपिंग टेस्ट टंकण परीक्षा हेतु आर्य पाए गए, यानी कि टाइपिंग टेस्ट के लिए जो एलिजिबल हैं समस्त 261 अभ्यर्थियों के द्वारा सूचित किया जाता है कि संबंधित अभ्यर्थी की उक्त परीक्षा दिनांक 12 जनवरी 2021 को आयोजित की जाएगी। यानी कि अब जो अभ्यर्थी लिखित परीक्षा पास कर चुके हैं और टाइपिंग टेस्ट होना है, अब उनका 12 जनवरी 2021 को होना। और 261 अभ्यर्थी हैं, 261 अभ्यर्थियों का टाइपिंग टेस्ट 12 जनवरी को होना है 2021 को इनका टाइपिंग टेस्ट होना है 261 अभ्यर्थियों का। तो आयोग ने आगे लिखा है कि संबंधित अभ्यर्थियों को अगले चरण की अशुलिपिक यानी कि स्टेनोग्राफर व टंकण परीक्षा हेतु यानी कि टाइपिंग टेस्ट हेतु परीक्षा केंद्र तिथि व पाली के संबंध में आयोग की वेबसाइट आप देख सकते हैं, वेबसाइट आयोग ने दी है अपनी, के माध्यम से यथासमय सूचित किया जाएगा। यानी कि अभी इस नोटिस में आयोग ने परीक्षा केंद्र नहीं बताया है, सिर्फ डेट बताई है कि कब से टाइपिंग टेस्ट शुरू होगा 261 अभ्यर्थियों का, लेकिन अभी परीक्षा की जो एग्ज़ाम सेंटर है वो नहीं बताया। वो अब आयोग ने कहा है कि वो आयोग आगे बताएगा अपनी वेबसाइट पे नोटिस के सहारे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी यूपी ट्रिपल एससी द्वारा जारी इस नोटिस का याद रहे अशुलिपिक यानी कि स्टेनोग्राफर, कनिष्ठ सहायक एवं कनिष्ठ सहायक विशेष चयन और सामान्य चयन का ये परीक्षा है जिसकी अब टाइपिंग टेस्ट होनी है 12 जनवरी 2021 को। जो अभ्यर्थी लिखित परीक्षा में सफल घोषित हुए हैं वही टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं 12 जनवरी 2021 को। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसी प्रकार की और वीडियोस जानकारी के लिए, गवर्नमेंट जॉब्स की लेटेस्ट अपडेट के लिए या ऑथेंटिक अपडेट के लिए तो आप प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।